साथियों नमस्कार। आज हम आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की श्रृंखला में गेंदा के बारे में बतला रहे हैं। हिंदी में गेंदा हजारा, संस्कृत में स्थूल पुष्प कहते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम टेजेटस है। गेंदा का आयुर्वेदिक गुण: गेंदा कटु, कासाय, तिक्त, शीतल, लघु, रूक्ष, कफ पित्त शामक है। इसका उपयोग कई बीमारियों में किया जाता है। बवासीर, रक्त एवं वादी की बवासीर, नक्सीर, कान दर्द, श्वास, खांसी, स्तनों की सूजन, सुजाक, मूत्र रोग, त्वचा रोग, मासिक स्राव अधिक होने पर, दांत दर्द पर है। इसका उपयोगी अंग पत्ते, फूल, बीज, जड़, पंचांग होता है। मात्रा इसकी किस तरह लेना चाहिए: चूर्ण 3 से 10 ग्राम तक, काढ़ा 10 ml से 25 ml तक, अर्क 10 से 15 ml तक। बवासीर के रोग में गेंदा के फूल 20 ग्राम, बड़ी दाख 20 ग्राम, रसौद 20 ग्राम, मिश्री धागे वाली 50 ग्राम लेकर सभी को अलग अलग पीस लें। गेंदा की पत्ती का रस की भावना रस निकालकर तैयार कर लें। सभी को पीसकर इसके रस की सहायता से मटर के बराबर की गोलियां बना लें। दोनों तरह की बीमारियों का नाश होता है। एवं कान के दर्द होने पर सरसों के तेल में इसका रस निकाल लें। इसके रस को सरसों के तेल में गरम करके जब तेल मात्र रह जाए तब इसको कान में 3-4 बूंद डालने से कान के दर्द में आराम हो जाता है। स्तनों में सूजन या गांठ हो तो इसकी हरी पत्तियों को पीसकर लेप करें एवं कपड़े से सिकाई करें। इससे इस स्तनों की समस्या, सूजन ठीक हो जाती है एवं आकर्षक के लिए भी अच्छा फ़ायदा करता है। गेंदा के पंचांग का अर्क पीने से यह जो रोग हैं सभी ठीक हो जाते हैं। सभी रोगों में आराम मिलता है। आँखों के रोग में इसके पत्तों की टिकिया बनाकर ऊपर रखने से आराम मिलता है। किसी भी तरह की मोच, सूजन में पत्तियों को पीसकर लगाने से सूजन उतर जाती है। यदि मूत्र में अवरोध हो तो गोखरू के चूर्ण में गेंदा के रस की पत्तियों का सेवन करने से मूत्र रोग में आराम होता है। जहरीले कीड़े के काटने पर गेंदा की पत्ती पीसकर डंक स्थान पर लगाना चाहिए। सुजाक रोग में गेंदा की 15 ग्राम पत्ती को पीसकर 3 काली मिर्च मिलाकर सुबह शाम खाना खाने के बाद पीने से आराम होता है। गेंदा के पेड़ की खुशबू से सर्प नहीं आते हैं, क्योंकि सर्प को गेंदा की खुशबू से एलर्जी है। इसका उपयोग बालों पर भी किया जाता है। सिर में डैंड्रफ हो या किसी तरह की समस्या हो तो इसकी पत्तियों का रस पीसकर दही के साथ एवं इसमें सुहागा मिलाकर बालों पर लेप करने से बालों की समस्या, डैंड्रफ में बहुत आराम मिलता है। एवं इसलिए हमें गेंदा सौंदर्य के लिए तो ठीक ही है, परंतु शरीर को स्वस्थ रखने में भी गेंदा का बहुत ही उपयोग है। इसका सेवन से त्वचीय रोग, किसी भी तरह का त्वचा रोग में इसका को लगाने से बहुत दाद, खाज, खुजली में इसका प्रयोग भी अच्छा काम करता है। इसलिए साथियों, इस गेंदा का उपयोग हम बाह्य प्रयोग एवं खाने के लिए भी उपयोग किया जाता है। धन्यवाद।